thank you नवी मुंबई बेलापूर येथील भाजपच्या जनसंपर्क कार्यालयात भारतीय जनता पार्टीचे नवी मुंबई जिल्हाध्यक्ष संदीप नाईक यांचा भव्य अभीष्ट चिंतन सोहळा पार पडला युवकांचे आदर्श असणारे आधारस्तंभ संदीप नाईक यांना वाढदिवसाच्या शुभेच्छा देण्यासाठी धार्मिक सामाजिक राजकीय तसेच औद्योगिक अशा विविध क्षेत्रातील लोकांनी वाढदिवसाच्या शुभेच्छा देत त्यांच्यावर आशीर्वादांचा वर्षाव केलाय यावेळी संदीप के नाईक यांनी प्रत्येकामध्ये राष्ट्रभक्तीची भावना जागृत करून प्रत्येकाला भारताचा तिरंगा दिलाय यावेळी संदीप नाईक यांच्या समर्थकांनी आमचं ठरल्याचा नारा देत संदीप नाईक यांच्या उमेदवारीसोबतच त्यांचा विजय निश्चित केला आहे तो मेरे जन्मदिन के अवसर पर सेलिब्रेशन न करते हुए अगर पॉसिबल है तो आप समाज उपयोगी कार्यक्रम का आयोजन करो ऐसे बात मैंने मेरे कार्यकर्ताओं से पदाधिकारियों से कही थी नवी मुंबई में खास करके बेलापुर मतदाता संघ में काफ़ी बड़े पैमाने पे हेल्थ कैंप हो ब्लड कैंप हो सीनियर सिटीजनों का सम्मान हो कुछ हॉस्पिटल्स में फलों की वाटप हो ऐसे कई सारे समाज उपयोगी कार्यक्रम मेरे कार्यकर्ताओं के माध्यम से आयोजित किए गए मैं सभी कार्यकर्ता पदाधिकारी इनका सबका मैं आभार व्यक्त करता हूँ जितने भी लोग आज इस मेरे जन्मदिन पे मुझे शुभकामनाएं देने के लिए आए मुझे आशीर्वाद देने के लिए आए निश्चित रूप से उसमें सीनियर सिटीजन थे महिला शक्ति थी युवा वर्ग था तो उनकी सबकी ही एक अच्छा सामाजिक कार्य मेरे माध्यम से हो और इस नवी मुंबई शहर में मैं अच्छा काम करूँ ऐसी उम्मीदें उन सभी लोगों की हैं और उनके उम्मीदों पे खरा उतरने का मैं निश्चित रूप से प्रयास करूंगा ये विश्वास आपको मैं दिलाता हूँ यहाँ पे देखा गया कि हर पार्टी के लोग जन्म जमीनी स्तर से जो लोग दूर हैं वो आपको मिलने के लिए आए वहाँ पार्टी को साइड में देखिए कि जब भी हम सामाजिक क्षेत्र में काम करते हैं और जो भी कालखंड हो और जो नवी मुंबई शहर के लिए जो उचित चीज़ें हैं या उस समय में जो प्रयास करने चाहिए एक विजन रखना चाहिए एक काम करना चाहिए वो सभी को साथ लेके करने का प्रयास मैंने आज तक किया है और मेरे हर काम में आदरणीय गणेश जी नाइक साहब का मार्गदर्शन उत, उनके साथ काम किए गए उनके सभी सहकारी और मेरे साथ काम करने वाले मेरे सभी क्षेत्र के सभी समाज के सहकारी इन्होंने हमेशा ही मेरे हर समय में मुझे साथ दिया है और जब भी हम राजनीति न सोचते हुए अगर समाज नीति की काम करेंगे अगर हम शहर की हित के लिए सोचेंगे तो निश्चित रूप से हर स्तर से आपके लिए आपसे जुड़ने के लिए लोग आएंगे आज नवी मुंबई एक ऐसा शहर है कि इस शहर में कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक भारत में ऐसा कोई प्रांत नहीं है कोई राज्य नहीं है महाराष्ट्र कोई ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है कोई ऐसा तहसील नहीं है कि उसका प्रतिनिधित्व इस नवी मुंबई शहर में नहीं है इस शहर का अमीर है इस शहर का व्यापारी है इस शहर का कामगार है हर व्यक्ति को सम्मान देने का काम आज आदरणीय गणेश जी नाइक साहब के मार्गदर्शन में हमारे सभी कार्यकर्ता पदाधिकारियों ने हमेशा ही किया है और उसी का ही एक नतीजा है कि लोग हमेशा ही हमसे जुड़े रहे और उनको नवी मुंबई शहर के विकास के प्रति हम कुछ कर सकते ऐसा उनको विश्वास है और उनकी उम्मीद ही भी है तो निश्चित रूप से आज जो मुझे शुभकामनाएँ मिली है तो ये मेरे लिए एक आशीर्वाद है और आने वाले समय में समाज के लिए और अच्छा काम करने की क्षमता आज वो एक प्रेरणा और एक शुभेच्छा उनके माध्यम से मुझे मिली सुन अनेक म्हणजे कार्यकर्ते मग ते ज्येष्ठ असतील महिला असतील युवक असतील यांच्या माध्यमातून जाताना आमचं ठरलं असं ते म्हणत असतात परंतु मला अनेक वेळा म्हणजे मीडियाने देखील विचारलं तर म्हटलं की ही गोष्ट खरी आहे की त्यांचं काय ठरलं मला माहीत नाही परंतु नव ह्या बेलापूर मतदारसंघातून निवडणूक लढण्याची तयारी ही माझी झालेली आहे आता त्यांच्या मनात काय ठरलं आहे विषयात त्या ठिकाणी मी नक्कीच सांगू शकत नाही परंतु ज्या चांगल्या भावना त्यांच्या आहेत ज्या माध्यमातून समाजाचं हित साधलं जाईल नवी मुंबई शहराचं हित साधलं जाईल त्या त्यांच्या भावनासोबत मी नेहमीच राहीन असा विश्वास मी व्यक्त करतो